देवी और सज्जन लीजिए पेश कर रहे हैं एक लघु नाटिका पानी बिन जीवन नहीं। छोटी सी कहानी है, सदियों साल पुरानी है, गौर से देखो ध्यान से समझो, छोटी सी कहानी है। जंगल का मैं वासी हूँ, नहीं किसी से डरता हूँ, मौज मस्ती करता हूँ, अपनी शान में चलता हूँ, महाशिकारी कहलाता हूँ, शिकार करके खाता हूँ, मगर पानी जरूर पीता हूँ, पानी जरूर पीता हूँ, जंगल का मैं राजा हूँ, गांव शहरों का मालिक हूँ, संसार में विकास करता हूँ, कृषि उद्योग सदियों से मैं ही तो चलाता हूँ, व्यंजन अलग अलग मैं खाता मगर पानी मैं भी पीता हूँ, पानी मैं भी पीता हूँ, वृक्ष भैया कहलाता हूँ, संग में इनके रहता हूँ, उम्र मेरी है इनसे लंबी, सालों साल में जीता हूँ, छाया फल और शीतल वायु इन दोनों को देता हूँ, अगर पानी मैं भी पीता हूँ, पानी मैं भी पीता हूँ। कहानी इनकी कुशल मंगल थी, अच्छा थे सारे खुशहाल, मगर मगर क्या हुआ, वक्त करवट बदल रहा था, और एक दिन घोषित हुआ अकाल, पानी पानी, नदी नहर सब सूख गए थे, हो गए सब बेहाल, पानी को मैं तरस गया, शरीर मेरा सिकुड़ गया, ताकत मेरी खत्म हुई, सारा मेरा बल गया, सूखे की है मार पड़ी, इन पानी के दिक्कत पड़ी, चारों तरफ निराशा छाई, आप ही बताओ क्या करूं भाई, सारी शाखाएं सूख गई है, पत्ते सारे झड़ गए हैं, मेरी जड़े हो गई कमजोर, कुछ में कोई रहा न जो, सारी कहानी सुन चुका हूँ, तरकीब अब बतलाऊंगा, कौन सी तरकीब, अकेले मैं नहीं आया हूँ, अच्छा साथ किसी को लाया हूँ, किसको लाया हूँ भैया, मटक मटक के चलता है ये, देखो आया ये मेहमान, चरी कर लायो, हल तुम्हारा कुंभ में छिपा है, अच्छा मैं तुमको दिखलाता हूँ, दिखाइए दिखाइए, पानी कैसे ऊंट बचाता ये तुमको समझाता हूँ, समझाइए भैया, समझाओ नियमित रूप से उपयोग करके, कैसे पानी कुंभ में बचाता है, अरे बहुत बढ़िया बात है, कई दिनों तक बिन पानी के फिर भी ये जी जाता है, ऊंट भैया से दो बातें सीखो, कौन सी बात, नियमित उपयोग से पानी को बचाना सीखो, कुंभ जैसी तरकीब अपनाओ, नए नए तौर तरीके बनाओ, कौन से तरीके, नल के तो तुम खुला न छोड़ो, शॉवर से तुम नाता तोड़ो, पाइप हटाओ हटाओ, बाल्टी लगाओ लगाओ, रोजाना तुम पानी बचाओ, हम भी समझे तुम भी समझो, समझो नाटक का सार, पानी बिन जीवन नहीं, पानी परम आधार, पानी बिन जीवन नहीं, पानी परम आधार, पानी बिन जीवन नहीं, पानी परम आधार, कुशल उपयोग पानी का समृद्धि की कुंजी।